सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस, अगर आप लोग चांद रात का व्लॉग नहीं देखे तो पहले जाओ जाके चांद रात का व्लॉग देखो, उसको लाइक एंड शेयर करो। फिर उसके बाद आके ये वाले व्लॉग को भी लाइक शेयर सब कर दो। और अपन फजर हो रही उठ गए और आज है ईद का दिन। अरे रे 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 रे। ये वाइल्ड कार्ड एंट्री हो गई थी जर्रे पे। और अपन सुबह सुबह उठ के आगे गई के पास अपनी और अपने ईदगाह में 9:30 बजे ईद की नमाज है। अपन 8 बजे तक निकलेंगे ईद को आने नमाज को जाने का वास्ते ईदगाह में। और अभी तो बहुत टाइम है, जाके पानी वानी भी नहाने गए अपने को। ये छाछ से सेलर और ये छाछ से फिराना है आज। कैसा होगा? अरे ये नाक के नस हाँ वो ढीला है, टाइट दिख रहा था मेरे को। खाना बंद कर दिया गया इसने, देखो टब उसका वैसे ही रखे हुआ है, कुछ भी नहीं खाया। इसलिए ना तो यहाँ गिरे हुआ रहता था कुछ। तो पानी का तो खतरा नहीं, यहाँ पूरी बकेट भरी हुई है। भाई को नहीं खाए बादल। और अगर इस तकबीर भी स्टार्ट नहीं हुए अभी, तकबीर स्टार्ट होती है अब थोड़ी देर में 6 बजे से। और ये पहली बकरीद है जो बारिश नहीं पड़ रही है, तो रिम झिम बारिश पड़ती थी। बंदा हो रहा था ऐसा बढ़िया था। हाँ, इसको भी सुकून दिख रहा है सब। अरे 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 बादल। तो गाइस अपन अपने गई के बाद सुकून से हो गए। अमन हाथ मारेंगे यहाँ पीछे से टांगा नहीं मारना, ये दिमाग खराब। जो ये वाइब्रेशन रहता है ऐसा ये वाइब्रेशन की बात ही अलग रहती। तो गाइस हम अपन जाएंगे ऊपर जाके नमाज की तैयारी करेंगे। वहाँ पर भी गया है वो ला, तो कल सुबह होते वहाँ हैं, वहाँ गली के वहाँ है रे। अरे कहाँ गया ने है बटे ता लंबा जूम हो रहा हो। अपना तो पहाड़ा यहाँ बैठे हुए बेचा है। जा रहा हूँ बादल में पानी नहा के आता हूँ, ठीक है। ये बेस्ट पहाड़ा था बोल रहा हूँ मैं तो। हमारा जितने भी लाए हमला बकरे गाया सब में बेस्ट इन्हें। गैसो साल का तो इतना तेज था, अम्मा आगे पीछे खसाबंग तक नचा दिया था, हम लोगों को भी छीने नहीं दे रहा था। फिर भी क्या है, जैसा वैसा करके उसको लुढ़काए करे। सब में बेस्ट बोले तो इन्हें है।
चलो जा रहा हूँ मैं। चलो गाइस अब ऊपर रहेंगे, जाके पानी वानी नहा लेके मिलेंगे आप लोग। सो गाइस अपन अब पानी नहा के रेडी हो गए और ये है अपना ईद का आउटफिट। यहाँ भगोना रेडी है, इसके अंदर गोश्त डालने गए और अब 8 बज रहे, 8 ये तरह 15 मिनट आगे है, अभी 8 बज रहे और अपन जाएंगे ईद की नमाज को। अब सबसे शरीफ जानवर वो है तो अब तक कहीं नहीं है। तो गाइस अपन अब ईदगाह को तो पहुँच गए, ज़बरदस्त जानी माज हुए भी ले लिए। अंदर जाएंगे, अब अंदर जाके नमाज पढ़ेंगे, फिर उसके बाद दुआ करेंगे अपने गरीब। आप तक आएंगे, सलाम देने पर आप हजरत के पास आएंगे। बारकोड भी होगा, कैश में दे सकते हैं, बारकोड में भी दे सकते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह अकबर। ಇದು डालो डालो सो गाइस अपन अब ईद की नमाज पढ़ के आ गए और आप लोगों को भी गाइस ईद मुबारक। और अभी तक खसाब नहीं आया, अपना पाड़ा बचे हुआ है अभी भी। अब 11-12 बजे तक खसाब आता करते हैं, उसके बाद अपन शुरू करेंगे।
तो गाइस अपन अब इसकी नमाज तो पढ़ लेके आ गए। अरे भाई अरे ये गर्म हो जा रहा देखो गाइस अभी। और अपन ज़रा इसका ये जो भी है खोल देंगे, ये फंसा हुआ है तो क्या है ना होता कैसा तो ही बने थे हम नहीं। हाँ जो बच्चा बेइज्जती कर दिया जो ये खुला ले गाइस। अब ये एक पायल है, एक पायल इधर खुल लिया था। अरे वो खाने जा रहा। अरे 1K है जी 1K। तुम अरे अरे टांग उठाने जा रहा। तो हेलो गाइस, मैं तो बोला कि ये गाय को हम काटने वाले गाय को अब तक नहीं काटी। हेलो ये बलून ले लो तुम। जाता है हमारा खत तो अरे यार आवाज बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह अल्लाह को दबा के जल्दी दबा के स्पीड एक साथ हटो जल्दी एक साथ। क्या बात है, छोड़ दो बस, पानी लो पानी लो। सो गाइस अपनी हालत अब थक गई। अब मुंह से ही बोले नहीं जा रहा, कहीं को बोले तो अपने खसाबा क्या बोलेंगे, हाथ दे डाले। उनका हाथ कट गया, उन्हें हॉस्पिटल में चले गए, ये वो बोल रहे फिर आ रहे। अब हम ना कब 12:30 को अपनी गई लुढ़काए काटे करे। अब 3 बज रहे, अब पीसा मार रहे नीचे। हम ऊपर आके अब बैठा, पूरी हालत थक के बेहालत हो गई, पेट पूरा पकड़ लिया। अब अपनी पाड़ा ख़त्म हो गया, पूरी रौनक चली आती। अब क्या बोली। और अब मैं जाता हूँ, जाके पहले नहाता हूँ, फिर उसके बाद फिर से ईद का आउटफिट पहनता हूँ, फिर एक नैप लेता हूँ, फिर उसके बाद गोश्त बांटने निकलता हूँ। चलो हाँ सो गाइस अपन अब पानी वानी नहा लिया और थोड़ा सो के भी उठ गए। हालत पूरी टाइट हो गई थी, ऐसा बेड पे ऐसा लेटा नहा के नींद ऐसी लगी है। अब उठा मैं कितने 2 घंटे हो गए, 5 बज रहे अब। और अपन अब जाएंगे पूरे नीचे, हिस्से बन गए, कलेजी वलेजी सब खा के हिस्से बांटने निकलेंगे। चलो तो गाइस अपन अब पूरा गोश्त बांट के तो आ गए। अब रात के 8 बज रहे, घर में नहारी पकड़ी, नहारी खाएंगे अपन। और आते कि अपन क्या है, गेम स्टार्ट कर दिए, गेम खेलना रहता। अब गेम खेलेंगे, अब तक नहारी पकती रहती है। और अपना जाके पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो और ये वीडियो को लाइक कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। अगले ब्लॉग में मिलेंगे, जब तक के लिए खुदा हाफिज़।